भाई नमस्कार दोस्तों, एनडी हरियाणा चैनल पर आप सभी का स्वागत करते हैं। भाई आज एक बहुत बड़े मुद्दे पर बातचीत करेंगे। सत्यवान ये कह रहा है कि मैंने दिन रात को नींद नहीं आती है। आखिर बात क्या है भाई? बहुत बड़ा मामला बढ़ गया है। इतना मामला बढ़ गया कि भी पूछो मत ना, बहुत बड़ा नुकसान होने जा रहा है। तो सत्यवान हमारे साथ मौजूद है। बात क्या है? सत्यवान ने रात ने नींद क्यों नहीं आती? आखिरकार बात क्या है? तो ये देखो, एक ट्रैक्टर भी खुल रहा है और आप सभी ने पता भाई टूर्नामेंट चल रहे हैं लगातार पंजाब में, ट्राली खींच एरो मुकाबले। तो ये नु कह रहा है कि भाई अभी ट्रैक्टर मैंने तारना ही तारना है किसी हालत में भी। ये मैं ट्रैक्टर किसी का भी ठीक नहीं करूँगा, फिर सिर्फ ना फिर इसने फाइटर जेट ने ठीक करूँगा। तो आइए बातचीत करेंगे। नींद क्यों नहीं आती भाई आपने रात में? सबसे पहला भाई यूट्यूब दर्शकों ने मेरे राम राम भाई। यहाँ आ जाओ भाई साहब, यहाँ आ जाओ साइड पे। अच्छा, रात में नींद क्यों नहीं आती? अरे नींद का तो नू है यार, देख काफी पैसा लगाया खड़ा कर रखा भाई ट्रैक्टर है ना, और चाल भी नहीं रहा है। तो ये भाई फिलहाल जो अपना यो फाइटर जेट तैयार करना है ट्रैक्टर। हाँ, तो सत्यवान ने भाई लगभग लाखों रुपये यानी कि 40-50 लाख रुपये ट्रैक्टरों पर खर्च कर दिया है। लेकिन 40-50 लाख रुपए भी खर्च करके यहाँ खड़े हैं, इसलिए इसको टेंशन हो रही है कि भाई मैं अब मैदान में उतरूंगा और जो कोई मेरे सामने आएगा उसको सब ने हवा में मिला देंगे, धूल में मिला देंगे। भाई देखो इतनी बड़ी बात तो बोलनी नहीं चाहिए, पर लेकिन अपनी तरफ से 101% देंगे भाई अपने काम न लेकर। हाँ, और सत्यवान का कॉन्फिडेंस ये है कि भाई चाहे कुछ ये तो बोलना रहे हो जाए, मैंने ऑफलाइन जो बात करी है नो ऐसा सिस्टम करके दिखा देंगे किसी ने इतिहास में कराया नहीं होगा। अब की बार पता लग जाएगा मैदान में क्या होगा। पिछली बार तो पंजाब में रह गई थी, एक चूक रह गई थी, वो गैसकट ने काम खराब कर दिया था। इतने आरपीएम बढ़ा दिए थे कि भाई गैसकट पढ़ना पड़ गया। तो अब की बार ये कह रहे हैं कि पंजाब में ऐसा काम करके दिखाऊंगे जो आज तक किसी ने नहीं करे होगा। मतलब डबल पावर करके दिखाएंगे, ट्रैक्टर में अलग चीज़ करके दिखाएंगे। सत्यवान भाई सबसे पहले कब उतरेगा मैदान में, कब ट्रैक्टर की तैयारी होगी? ट्रैक्टर की भाई एक फिलहाल यो ट्रैक्टर है, ठीक है। यही वे आज या कल में निकल जाएगा, परसों इस पर फाइटर जेट पर भाई अपना काम स्टार्ट कर देंगे। हाँ, तो यहीं आएगा, यहीं साइड पे आएगा। हाँ, फाइटर जेट ने वो ऑपरेशन थिएटर के अंदर ही ले लेंगे भाई। अच्छा, हाँ, तो यहीं पे चलेगा इसका? यार काम चलेगा भाई इसका, क्योंकि यार काफी टाइम हो लिया, पैसा भी लगा रखा भाई। देखो भाई चाहे कोई कितनी बगाता हो भाई, मारे इतने पैसे लाग लिए, मारे इतने लाग लिए भाई ने भी कही भाई 35-40 लाख रुपया लाग लिया ना भाई। अपने दौरे देखो इतना रुपया तो है नहीं, कमाओ हर लगाओ हूँ भाई, ठीक है। अपने इस ट्रैक्टर में लाग लिया भाई 13.5 लाख प्लस, और वो दूसरा भी तो है और ना? 10 लाख रुपया वो भाई, हाँ। ठीक है। अपना टोटल ये मान के चलिए 24-25 लाख रुपया हुआ है। बात तो वहीं चली गई ना। देखो भाई बात में 10 लाख में वो 35 में 25 में बहुत फर्क है भाई, क्योंकि आज के टाइम पर यार लाख रुपए में ही मतलब लागेगा ही भाग तो खर्चा तो बड़ी। देख भाई खर्चा जो अलग अपना उसके हिसाब तो बताना चाहिए भाई, क्योंकि 23 लाख रुपये हुआ है भाई दोनों ट्रैक्टर आ गई। 2 लाख रुपये और मैं उड़न पेन लगा दूंगा इसमें, तो 25 लाख रुपये हो गया, ठीक है। तो अरे भाई किस तरीके से कहीं में चलाओगे, हर रो में चलाओगे? देख भाई मैं उनके मानू हूँ, उनके रुपये लाग जाते होंगे भाई। जो खुद मिस्त्री ना है हम तो भाई खुद मिस्त्री, हमने पता है भाई अपना कम बजट में भी कर ले हैं काम, ठीक है। पर लेकिन भाई अब की बात तो ये चलो कुछ भी हो पर तारना हमने यो कहाँ तारीख ना? आज 9 तारीख होली, 15 तारीख थी। इस भाई के चैनल के माध्यम तो भाई एक छोटी झलक दिखा देंगे। एक तो 5 दिन और ले लो ज़्यादा। नहीं 5 दिन और ज़्यादा नहीं लेने भाई, क्योंकि देख भाई मैंने फिलहाल कई ट्रैक्टर रोक रखे हैं। मैंने कुछ थोड़ा हाँ और भी अपना जो क्रिकेट अकेडमी है इसने भी लेगा कुछ अलग बदलाव करना है इसमें, तो अपने ट्रैक्टर ने भी लेगा भाई कुछ बदलाव करना है। तो ट्रैक्टर भी रोक दिए सबके? ट्रैक्टर फिलहाल रोक रखे हैं भाई, ये अपना ही चालू करना है फिलहाल अपना ही चालू करना है ये भी हो, क्योंकि भाई इसने भी काफ़ी टाइम हो लिया भाई, पैसा वेस्ट हो रहा है खड़े हूँ भाई। 3 साल के करीब हो लिए इसने। अच्छा, हाँ। तो इससे क्या उम्मीद रखो? किसते ट्रैक्टर था पाड़ का खाओगा भाई, सब क्या है ना, हमने तो बेरा ना इसका। लेकिन एक तो एक दुरंती रह रही मार्केट में। कोई नहीं भाई, देखो सब अपने में सब कुछ है भाई, ठीक है। पर हम भी तो कुछ थोड़ा बहुत है करके सोच रहे होंगे। कॉन्फिडेंस तो भाई जब मैदान में उतरेगा जब दुनिया देख लेगी के है। अच्छा, हाँ क्या देखेगी? मतलब ट्रॉफी ट्रॉफी लेनी है या फिर मैदान में बस नू? ट्रॉफी तो चागला राख ले भाई, आप पता सब कुछ पाड़ खाओगे वैसे। अच्छा। नाम करना भाई, ट्रॉफी थी नहीं मरते भाई, किसी भी चीज थी नाम थी मरा है वैसे। फिर नाम भी तो ट्रॉफी दिया आएगा ना भाई नु तो यार बतेरे ट्रॉफी दे रहे नहीं यार। अच्छा, हाँ पर एक कुछ अलग हा करके दिखाओ ना यार, नाम करके दिखाओ कुछ। ये बतेरे भाई है बनू क्या देहा बना भाई नु तो इंजन धर के कोई ना नाम कर दे भाई, जिसमें तो वो इधर लो भाई, अपना इंजन ठीक नहीं है, पैसा दिमाग सब कुछ टाइम सब कुछ लग गया भाई। इतना इजीली हो तो भाई दुनिया दर अंडे जा इंजन इंजन
क्यों मेरे तो धुनवाना है 2-2 लाख रुपए देगा जहाँ है अपने आप ही धर लो। अपने आप धर लो भाई। और कंपटीशन वाले भी होते रखो भाई। इंजन अलग से भाई 75-11 का इंजन है, ठीक है। और तो वो लैंडअप है 98 HP के भी धरे अंडे हैं। मैंने कहता हूँ 98 HP के धर रहे हैं, हमारे तो 75 HP का ये लोग नु कहूँ हमारा 120 HP का, 100 HP का, 150 HP का, ये हुआ भी है उन लोगों को फद्दू का। ना मेरा बैंगन का भी भाई ना मेरा बैंगन का भी कह दे हमारे की इतनी पावर बढ़ गई, इतनी बढ़ गई भाई। अगर 50 HP का ट्रैक्टर अगर 70 HP उसने कराएंगे ना तो उसका टेम्परेचर नहीं थम्बा भाई। 70 HP तो ऊपर जाते था ट्रैक्टर खत्म है, खत्म हो जाए, खत्म है भाई। 60 HP कंपटीशन में यार एक बात तो नुका दे हमारा भाई 150 HP काट दे हमारा नु काट दे यार। कंपनी पागल थोड़ा है। 60 HP ने यार डबल तो भी ऊपर कर दिया, 150 काट दिया। तो सब बकवास है, सब बकवास है भाई। हंगा मार गए 120-110 HP थी ट्रैक्टर पहुंचा यार। 110 HP की जब तेल त्याल खोल देंगे उसकी पावर लगाओ। ये कह रहे हैं कि नए नए ट्रैक्टर मॉडिफिकेशन करना है लोग करे जान दे सब ना भाई, कबाड़े में जाने हैं नया ट्रैक्टर ना भाई मत कहूँ अपना छड़वा मत भाई। इसे मिस्त्री रह रहे हैं जिन यार वो लैंडा की भी यार टेपट पिलाड़ का नहीं दे रहा। जो फोन पर उकाड़ गया देखा है भाई कुर्सी गैस तो कुर्सी टेपट मिलानी चाहिए। वो क्या कर लेंगे यार लाइफ में जाकर आगे। अच्छे जी हाँ जिनके खुद के ट्रैक्टर यार दूसरी दुकान पे ठीक होने जा है क्या करेंगे। मिस्त्री रह जाए मैं ना मानता भाई कुछ भी उनने फिर अपने आप को भी ले उछला किसी की क्या ना भाई। रोजी पकड़िया वहाँ आस्ती भगवानी दादा किसी की मिस्त्री की सलाह नहीं ले रही पर ना किसी साढ़े दो फोन कर लिया ना करो भाई लाइफ में। पक्की बात है, पक्की बात है भाई। जिस दिन सलाह लेने का टाइम आ गया ना उस दिन काम में धंधा छोड़ देंगे भाई। कितना टाइम हो गया ट्रैक्टर के काम करते हैं? काम ट्रैक्टर का काम करते तो भाई देखो 6ठी-7वीं क्लास में जब तक करना गया था जब तक रशियन का गियर बक्सा बांध दिया था ना तो नुना मेरा गियर बक्सा कुकर बंदा है रशियन का T25 का। अच्छे जी हाँ वो इतना आगे भज जाया करता इतना ही पीछे भज जाया करता जब तक काम कर रहे हैं। जब तक काम कर रहा हूँ जो क्या ट्रैक्टर कर लिया अपनी लाइफ में से ही भाई। कितने ट्रैक्टर बताऊँ यार मैं कुछ अंदाजा नहीं भाई, गिनती है नहीं भाई। हाँ एक तू ट्रैक्टर न रहो वो बड़े डेली की 150 गाड़ी हाथ में लेके आया करती भाई। बुआना डिपो में डेली की 150 गाड़ी अच्छा अपने हाथ में का। हाँ सारिया की मेंटेनेंस जितना भी आ रहा था सारा क्या काम था डॉकिंग वॉकिंग जो भी था पूरी जो डेली की पिट पर 10 गाड़ी चढ़ाया करती उड़ा वो पिट मेरे अंडर में आ रही थी भाई। जो अगर कोई कंप्लेंट होती तो वह भी चेक करनी पड़ी थी। क्लच प्लेट की होती है डेली की 3-4 तो क्लच प्लेट हुआ करती उड़ा। डॉकिंग हुआ करती 80,000 किलोमीटर पर सारे हजारों हवे ग्रीस करने सारा तेल चेंज करना एयर फिल्टर चेंज करने जैसे और भाई कूलेंट कालेंट सब कुछ चेंज करना होता है। 80,000 किलोमीटर पर होता है ये। अच्छा ये चीज़ है हाँ लेकिन आजकल तो भाई एक टप्पा खोलता है वही मिस्त्री। अरे ऐसा काम हो रहा है जिसका ट्रैक्टर तैयार करके दे दे ससुरा वो मिस्त्री बन जाया करा जाएगा और फिर नु क्या दे उसने ऐसा काम कर दिया भाई। अपना तो एक रिकॉर्ड है भाई काम करो बढ़िया करो पैसा लो बस ठीक है। कोई कितना जाएगा मिस्त्री बनो पर मैन जो नुक्स होता भाई मैं वो नहीं बताया था किससे भी। पक्की बात है भाई 100%। यो ट्रैक्टर है फाइटर जेट 15 तारीख थी तेरे चैनल पे वीडियो करवा दूंगा इसकी। कोई इसके बराबर में हो तो वो भी देख लियो भाई आज ही। पक्की बात है भाई। चल कोई HP का इंजन इस ट्रैक्टर ने भाई चलते हुए देखेंगे हम 15 तारीख के आसपास। सिलेंडर भी इंजन धर रहा हूँ भाई मैं खुद 6 सिलेंडर इंजन धर रहा हूँ पर इसकी बना हुआ पावर बढ़ा रखी 6 सिलेंडर हमारा है। 14 तारीख कर लो ना 13-14 देखते हैं भाई। आज 9 तारीख हुई है क्योंकि वो कल ट्रैक्टर निकाल भाई हम इसकी तारीख रखेंगे 20 के बाद में ठीक है ना। फिर तो 20 चल इतना तो मैं फिर इसकी ट्राई मार के देख ली इससे पहले 20 तारीख क्योंकि मैंने भाई बाहर जाना है थोड़ा सा 20 तारीख के बाद करेंगे क्योंकि 20 तारीख से पहले नहीं दिखाएंगे इसकी वीडियो। लेकिन इसको रेडी कर लियो भाई। अभी खाली मैदान पड़ा है और ट्रैक्टर चल के दिखाएंगे क्योंकि बहुत टाइम हो गया भाई। और ट्रैक्टर ऐसी बात नहीं ना अभी मतलब तो टाइम रेस्ट का ही होगा। 1-2 ट्रैक्टर खड़े हैं पीछे भी खड़े हैं। यो ट्रैक्टर तक कर दिया भाई एकदम ओके। स्वराज 855 है इसमें हीटिंग प्रॉब्लम थी यार एक फिर थोड़ा हाजुगर है और प्रॉब्लम थी एकदम ओके करके खड़ा कर रखा अभी हमने ट्रैक्टर यो। तो किस मिस्त्री ने अपना मतलब आइडल मानो अपने एरिया जिसके हिसाब से मतलब लग गया मैं मेरे हिसाब से बेस्ट काम कर रहा भाई। बेस्ट काम का तो मैं क्या बताऊँ। बेस्ट काम वे है जिनकी यूट्यूब पे वीडियो ना लगती वे करे बेस्ट काम फिर तो बात तुम है क्योंकि देखो बेस्ट काम हो या ना हो भाई पर लेकिन वे इतने शांत बंदे हैं वे मॉडिफिकेशन से ऊपर नहीं जाते किसी भी जो अपना कंपनी फिटेड है बस वो उतना ही कर रहे हैं।
अच्छा। हाँ, शायद कुछ मिस्त्री हैं अपने सोनीपत में भी हैं जो मॉडिफिकेशन ना छोड़ गए, सिर्फ ये उड़े थी सिंपल थी ये काम कर रहे हैं। ये ऐसे मिस्त्री जो से में ऑफ कैमरा काम कर रहा है, जो मीडिया में नहीं आते या फिर वीडियो नहीं आती भाई जिनकी, काम करके सांझ ने मार का 2 पैक जो सो जाए ना वो बेस्ट मिस्त्री है। क्यों ना, ना कुछ लेना ना कुछ देना ना पड़े भाई। अपने आप भी ले लो, ना भाई आस्ती भगवान की दाद रिकॉर्ड आस्ती कुछ नहीं भाई। लेकिन सारे मिस्त्री लेते हो। लेते हैं भाई, मैंने के बेरा सारे मिस्त्री आएगा भाई, अपना तो हमने तो अपना भी रहा भाई, मैं तो लेता नहीं भाई किसी कुछ भी। हाँ पर लेकिन भाई देखो मिस्त्री सब मैं अपने हिसाब तो सही है भाई, ठीक है। सत्यवान के शौक के है। शौका का था भाई, मेरे शौका था रहने दे तू। नाश हो जाए खड़े। नाश तो क्यों होगा भाई, खा रहे कमा रहे, किसी साढ़े पर रुपये थोड़ा ले रहे हैं भाई, ठीक नहीं है, अपना कमावा है और उड़ाओ भाई। कहीं मोड़ा है भाई बाइक हो गया, अपने ट्रैक्टर हो गया भाई इन में, और फिर कुछ छोटा मोटा अपना नू कर लिया अपने गैराज के हिसाब से भाई, कुछ और भी पार्ट्स खरीद के लाना पड़ा है कि कुछ फिर भाई देखो शौक वो क्या है बड़ी चीज़ हो भाई, कुछ फिर अपना ये जो दर्शक हैं भाई हैं तभी कुछ नई चीज़ दिखानी थी भाई, हमने भी कुछ एक्सपेरिमेंट करने पड़े हैं, उनमें कुछ अपना पैसा। कितने ट्रैक्टर कम कर लो एक महीने में अंदाजा सा, एवरेज सा? एवरेज सा देखो जो करे अपने पास इंजन धरन थी, कोई एक ट्रैक्टर आ जाए ना वो 1-1.5 महीने में लग रहा था, उसके बीच में 15 से 20 ट्रैक्टर निकाल दी हूँ। यानी कि 25 ट्रैक्टर निकल जाएगी। हाँ 20 से 25 ट्रैक्टर निकाल दी हूँ, पर लेकिन भाई मेरे सारे हैं जुगाड़ के, जो कोई काम नहीं करता हुआ। मैं तो एक जुगाड़ का ट्रैक्टर दे दो तो वो लगड़ा को इन पर 2 महीने भी। अच्छा, हाँ तो कितनी कमाई हो जाए महीने में? कमाई कमाई यार बटवा के खोल के दिखाना चाहिए। देख लो भाई, अंदाजा सा लगा लियो। यार क्या अंदाजा है नहीं कुछ ना, अपना 2 रोटी सबकी चल रही है भाई, नू को ना कि भाई किसी के लिए बैठ दे सो, अपना याडा आराम तो सो भाई, खेत में 2 भाई रात रूत ने अपना किसी की गाड़ी खराब हो जाए उनकी भी हेल्प करनी पड़ जाए है, बना रुपये भी करनी पड़े। हाँ भाई यार खूब गाड़ी खराब हुआ है, पर लेकिन भाई वो है बात है, वे भी दूर के बंदे वहाँ पंजाब साइड के हों भाई, फिर उन भाई यार के पैसा लेवा कुछ नहीं यार, वे भी दुखी हों रात ने को अपनी यार को दे जा ना को ना भाई, छोटी मोटी कमी मना था भाई। हाँ दिन में तो मैं किसी की गाड़ी नहीं देखता भाई, रात में मैं किसी की छोड़ता नहीं। अच्छा, हाँ ट्रक पर कुछ भी हो भाई, ये तो भाई पुण्य का काम कर रहे हैं, रात नहीं लाचार हो आदमी। क्योंकि भाई सब ना ये पता है यार अगवा यार ट्रैक्टर का काम है, मिस्त्री बैठा है, क्योंकि हमारे पास यार सेमी रुक गए है गाड़ी भी देखते रहे अभी है आंधे जाते लोग देखें। ट्रैक्टर हो गए जैसे पंजाब वाले अभी यहाँ का खराब हुआ है। पता है बात क्या है, जो अगर परले रोड पर खराब हो जाए टायर पंचर हो जाए तो वे आड़े आकर रोका भाई, इस पे तो मार दे फोकस है। क्योंकि आड़े आकर रोका है तो हमने आड़े करना पड़ा है भाई। ये इतनी मोटी जान पर है कि सिल्वर की चांदी भाई कुछ ना मोटी यार यार अभी यही है। 17,000 चांदी की। चंदी की है भैया। इस ट्रैक्टर में क्या कर रहे हो? इस ट्रैक्टर में क्या कर रहा भाई, मतलब ये बेक का बात कहूँ भाई, या जो भाई प्रीत 65 जो 23 मॉडल है ना अपना बेच दो भाई, सामान मिलना बंद हो गया इस ट्रैक्टर का? हाँ मेरा बात के है यो एक तो 1.5 महीने पहला करके दिया था मैंने 65 उधर अपना नांगड़ता है भाई, इसमें हमने पहले टर्बो सेट कर दी थी, पीछे हाइड्रोलिक जैक सेट कर दिया था लिफ्ट में, कुछ छोटा मोटा और काम करा था भाई। जब इसका ये तो बिल्कुल नया ट्रैक्टर लग रहा है यार। जो इसका पहला और बैक गियर है ना फॉरवर्ड रिवर्स से फ्रंट, उसकी सेटिंग करके दी थी, वो तो सही चल रहा था भाई इसका, पर लेकिन इसका जो मीडियम गियर था वो बोल गया था, मीडियम और तीसरा। तो उसकी गरारी मिली नहीं कहीं भी? भाई कंपनी में भी कौन है भाई, तो क्यों होगा, परसों फिर मैं पटियाला तो जाकर ले आया भाई, पूरे पटियाला में घूम का भाई कबाड़ मार्केट आपके में। हिसाब से जो मतलब ट्रैक्टर लेना चाहिए तो कौन सा लेना चाहिए, जो तो आप मिस्त्री आपका परफेक्ट ट्रैक्टर कौन सा भाई किसान के लिए? भाई किसान के लिए देखो भाई स्वराज हो गया, फार्म ट्रैक 60 हो गया, माइलेज में भी बढ़िया भाई, पावर में भी बढ़िया, ये हैं ठंडे किसान के लिए, ठंडे आदमी के लिए भाई। और वह तेजा के लिए तो जॉन डियर हो गया, रोलैंड हो गया भाई। जो बड़े किसान है, बड़े किसान नहीं, जो तेज बंदा है, जो आज की जनरेशन है भाई, जिन मॉडिफिकेशन करके ट्रैक्टर उड़ाना है वो बात है, जॉन डियर ले होगा चाहे होलैंड ले होगा। अच्छा, हाँ तो और ये जिन आराम ट्रैक्टर में मॉडिफिकेशन नहीं होती भाई, मॉडिफिकेशन देखो हुआ है, हर ट्रैक्टर में मॉडिफिकेशन हुआ है, पर लेकिन एक थोड़ा है वो अपना अलग है, जो नु सोचा भाई कंपनी फिटेड चलाना चाहो बंदा तब भाई तो बेस्ट में नहीं मानता ऊपर। स्वराज हो गया, जो फार्म ट्रैक 60 हो गया, T20 ठीक है, अरे एक सोनालिका की भाई बढ़िया,
ट्रैक्टर बड़ी ट्रैक्टर है, क्योंकि हमने भी देखा भाई सोनालिका भी चला गया जो जिस हिसाब से 107 के बोरा में 105 के बोरा में ट्रैली में ट्रैक ठीक है, मतलब ना ट्रैली में। भाई सोनालिका ने तो किस चीज़ में बांट दे वो सब क्या हमें ठीक है। अपना फेवरेट एक कौन सा, अपने जो तो कभी ट्रैक्टर लेना चाहोगे कौन सा लेोगे? अपना लेना नहीं चाहूँगा नू का तू खुद कहे। ये ट्रैक्टर सारे बढ़िया ही हैं, सच बताइए, मतलब अपना अनुभव रहा है, बहुत सारे किसान भाई लेना भी चाहे हैं। हाँ। तो सबसे जैसे आपने मिस्त्री का काम भी कर लिया, जिसका सामान भी सस्ता है, जो बढ़िया भी है, माइलेज में बढ़िया है, सारी चीज़ों में बढ़िया है, तो कौन सा ट्रैक्टर है एक ट्रैक्टर? भाई देखो मेंटेनेंस के हिसाब में भी और उसमें भी भाई अगर बंदा ट्रैक्टर लेना चाहोगा, अगर उसने नू भी हो भाई, थोड़ी ट्रैक्टर की स्पीड भी हो, माइलेज भी हो, काम भी बढ़िया कर रहा है, तो देखो फार्म ट्रैक, स्वराज और महिंद्रा। ये ट्रैक्टर ले। महिंद्रा का मेंटेनेंस खर्चा कुछ भी कोई नहीं जॉन डियर हॉलैंड से दुश्मनी है भाई। जॉन डियर हॉलैंड से दुश्मनी नहीं भाई, जिस बंदे का घर का पेट्रोल पंप होता भाई अपना जॉन डियर हॉलैंड ले लो भाई। खुद है मेरे तो एक बंदे ना कोई है फोरमैन ना हॉलैंड के ना 3 की एवरेज तो देनी है देनी इसने हॉलैंड ने भाई मैं 1 किले में 3 की। और भाई हम नु कहाँ हैं जिस ट्रैक्टर पर अपनी जो मॉडिफिकेशन हो रही होगी, चाहे कोई सा भी ट्रैक्टर हो, वो 2.25 से 2.5 के अंदर अंदर रहेगा भाई, क्योंकि आधा लीटर का तो बहुत फर्क पड़ गया यार किसान का। आपके पास आज तक जॉन डियर क्यों नहीं आया, जॉन डियर हॉलैंड? किसके पास? आपके पास ट्रैक्टर? अरे आने लग रहे मेरे भाई, अपने तो फोन पर काम हो जाए, जो करके दिए हैं वे रह लिए पीछे है। कौन से? जो जॉन डियर हमने करके दे रखे थे उन्हें के बिगाड़ लिया लोगों ने। अच्छा, तो आते नहीं है फिर जानबूझ कर नहीं देते ट्रैक्टर, क्या चक्कर है? भाई अपना वो काम है नहीं और मिस्त्री है इतरिया या फिर करते अग ही भाई नहीं बताओ? अग भाई हार्ड लिया ये ट्रैक्टर ने, अगर अगले के ट्रैक्टर में प्रॉब्लम आवा है, अगर फ़ोन पर सॉल्यूशन होने की हो तो हम फ़ोन पे सॉल्यूशन करवा दें भाई उस बंदे का। अच्छा जी, हाँ तो इन ट्रैक्टर में ज़्यादा खराबी आती नहीं वैसे? ज़्यादा खराबी नहीं आती भाई। हम देखो एक बंदा कंपटीशन के हिसाब से तैयार करवाओ या खेती बाड़ी के हिसाब से तैयार करवा, खेती बाड़ी के हिसाब से तैयार करवा तो भाई फ़ोन पे बता दे भाई अपना ऑर्डर नूनू करवा लिए, ठीक है। क्योंकि भाई एक 100-150 किलोमीटर दूर तक किसान मार दो रहा हो भाई, अगर वो उसका उतने पैसे में उड़े मॉडिफाई हो जाता वो सबसे बेस्ट है। तो इसमें गेयर बक्स का काम था? इसका गियर बक्से का काम था भाई, इसमें हमने गियर बक्से का एकदम ओके कर दिया है काम इसका। अच्छा, हाँ इसमें हमने भाई टर्बो कौन सी गियर चेंज करी दिखाओगे एक बार, क्या खराब होएगा? तो भाई ये ट्रैक्टर है, इसमें टर्बो भी लग रही है क्या, कंपनी फिटेड है भाई? लगाई थी इसमें आपने आप? हाँ मैंने लगाई। देखो भाई इसमें टर्बो लग रही है, इसमें बढ़िया बढ़िया चल रही। हाँ एकदम ओके चल रही है भाई, हाँ देख लो ये गरारी। ये रही भाई, दिखाइए गरारी, तो ये गरारी तो बिल्कुल यार। या 6 महीने पहले इस भाई ने डलवाई थी किसी पे, ये लोकल गरारी डाल रखी है भाई। अच्छा ये वाली? हाँ ये लोकल गरारी डाल। ये जो घिस रही है ये कमी है कि इसमें? ये जो देखो ये था ना, जब अपना स्लाइड होती है, जब नीचे जो फिक्स गरारी होती है उसमें ये देखिए यहाँ से क्रैक हो रही है। हाँ, जब फिक्स गरारी होती है उसमें अगर डल है ना तो यहाँ पर रगड़ लाई जा रहा है दत्ते की, ठीक है। अभी वो देखियो दत्ता क्रैक हो रहे हैं यहाँ से, हाँ ठीक है। या वेंडर की बनी और गरारी डलवा रखी है, देसी गरारी है। अच्छा जी, हाँ क्योंकि इसका दत्ते का जो साइज है वो चौड़ा देखो। फिर ये तो 2-3 बार बदल दिया तो फिर इसका मतलब? नहीं एक कब चेंज हो, इसका दत्ते का साइज देखो। नहीं ये कंपनी वाली है जो कंपनी में आई थी? नहीं कंपनी की नहीं है, ये लोकल है, देसी लोकल है। गरारी। इसका दाता देख कितना मोटा है यहाँ से ये इस हाँ। का, और इसका देख से फर्क। तो ये या तो या गरारी खराब है इनमें टोटल? हाँ या तीसरे तीनों खराब है, तो तीसरे गियर की गरारी होगी भाई। हम्म, और या मीडियम फिक्स होगी, या मीडियम? ये देखो यार ये अभी तोड़ रखा रहता ये भी तोड़ रखा भाई। मीडियम भाई हाथ मत मारा है। अच्छा क्यों? हाथ कट जाएगा इतनी देर में। इश्ता है? हाँ जब भाई अच्छे जी, कुछ बंदे वहाँ भाई उन्हें चेक करके देखना आ जा भैया, मैंने कहा इसी गलती ना करे भाई, हाथ मार कर ना देखे, ठीक है। हाँ यो भाई यो हो गया, ठीक है। यह भी हमने चेंज कर दी भाई, और भी आएगी या गरारी। देखो भाई रुक जा तू चुप। या गरारी होगी भाई, अगर मैं इसको चेंज नहीं करता ना तो यह भी दूसरी गरारी छोटी सी वजह से हाँ, या उस दूसरी गरारी ने भी लेकर बैठ जाती भाई, इसके कारण यह भी चेंज करनी पड़ी। हाँ यह भी चेंज करनी पड़ी यार इतना कमजोर सामान है बिल्कुल। देखो गरारिया की कीमत भाई इनकी 8,500 रुपये है, तीनों गरारी होगी। तीनों गरारिया की। मैं इसका जो मैंने पहले ट्रैक्टर पे जो बिल वो कर रखा है वो बिल भी मेरे पास पड़ा है, नुका नु पड़ा है भाई साहब इतना नया ट्रैक्टर देखो आप, ये मेरे ख्याल कौन सा मॉडल?
ये गरारी हैं। अगर जिस भी भाई के पास ट्रैक्टर हो भाई, वो 65-49 से मीडियम में, हाई लो मीडियम में, तो अपना भाई कितना भी पाती होता है ये नलिया का धर सको, क्योंकि आने वाले टाइम में गरारी नहीं मिल रहा है। क्योंकि पटियाले में भी भाई एक का सेट पड़ा था, क्योंकि मैं भी उड़े था 5-6 घंटे की मरम्मत करके, वो मशक्कत करके जब लेकर आया था भाई ढूंढ के इनने। ये कौन सा मॉडल ट्रैक्टर है? ये 23 मॉडल है, जो कि कंपनी द्वारा बंद हो लिया भाई वो मॉडल है, और सामान भी इसका बंद हो लिया ना, कंपनी है इसकी खुद। भाई साहब देखो 23 मॉडल में मतलब इतने की प्रॉब्लम यार, किस मतलब किसान की लापरवाही से आई है फिर? वैसे मिल जाएंगी ये वेंडर वाली, मिल जाएंगी दिल्ली की बनाई रोड पर, लेकिन जो ओरिजिनल कंपनी की है ना वे नहीं मिल रही यार भाई, वेंडर की चलती नहीं इसमें बनी रोड। हाँ ये भी तो ट्रैक्टर खराब हो गया फिर ये तो है ना, खराब तो नुकू कर जाने देंगे, साले का गियर बक्सा चेंज कर देंगे भीतर का, मतलब यार 8-10 लाख रुपए किसान के ट्रैक्टर में भीतर का पलटी मार देंगे। यो स्वराज का यो एक का वो है, ठीक है। ये जो अगर आ रही है ना इसमें दे यार, ये तीसरे गियर की यारी, ये एकदम देख जेनवन डाल रखी है। तो ये स्टार्ट होगा चेक हो जाएगी गरारी जो हो नहीं ऐसे? ना ये तो फिलहाल हुआ नहीं भाई, क्योंकि सारा सामान उतार रखा है। इसकी क्लच प्लेट भी जा रही थी, क्लच प्लेट भी ओके कर दी, सारा एकदम। चलो भाई बहुत बहुत बढ़िया भाई, नॉलेज मिली। और सबसे बड़ी बात तो ये थी भाई, फाइटर जेट का ट्रैक्टर का काम होगा भी, उसको दिखाएंगे आपको पक्का भाई, क्योंकि मैं भी बहुत टाइम बाद आया हूं। आइसर ट्रैक्टर की हमारे पे तो विश्वास भी करना बंद कर गए। एक आइसर ट्रैक्टर की और कौन था यार, मैं क्या कोई अगर कुछ अपने ट्रैक्टर में जो कोई कहती है भाई इंजन तार गियर बक्से तो ट्रैक्टर ओके होना चाहिए, उस पर कुछ एक्सपेरिमेंट अलग से करके देखा थे। किसी के पास खड़ा होता भाई बताइए, 50-40 हज़ार रुपये का। किसी के पास ट्रैक्टर होना 242 है ना NC? अरे कोई सा भी हो, आइसर। आइसर होना चाहिए भाई, सिंगल सिलेंडर है, कुछ उस पर लगा करके देखेंगे। किसी के पास हो तो भाई बताइए भाई, उसके ऊपर एक्सपेरिमेंट करेंगे। भाई इतना पैसा कमावा जाओ कि तो भाई नहीं एक्सपेरिमेंट में जा अपना। किसी का ट्रैक्टर हो या एक्सपेरिमेंट करके उससे दे देंगे फिर। हाँ अगर कोई अपने ट्रैक्टर पे एक्सपेरिमेंट करवाना चाहता हो भाई, हम उसके ऊपर ट्रैक्टर पे एक्सपेरिमेंट कर देंगे, जो अपना पैसा लगेगा भाई। देखो कामयाब होने के बाद अपना बंदा पैसा देना चाहो पैसा दे दे भाई, बस अगर ट्रैक्टर देना चाहो तो ट्रैक्टर दे देगा। एक नंबर का हो जाएगा भाई काम, देखिए तो मुझे लगता है कुछ अलग ही आओ भाई, नेक्स्ट आइसर पे करना हमने एक्सपेरिमेंट सिंगल सिलेंडर। यहाँ तो है ना भाई एक्सपेरिमेंट ट्रेनिंग होती है यहाँ पे तो ट्रैक्टरों के पे, और ये तो छोटी मोटी खेल है, ट्रैक्टर रिपेयर वगैरह करना है तो मतलब दाएं हाथ का खेल है मिस्त्री के। लेकिन यहाँ पे नए नए एक्सपेरिमेंट होते हैं। भाई कंपटीशन थी, जिस भाई पर बाजू से इंजन धरा जाता ना भाई, धर लियो कहते कान का भाई इंजन पलटी मार कर जब कंपटीशन जीत ले हैं नुदार कोई जीत ले भाई, और किसी पर ना जीते हो जा भाई, और ना हर किसी पर धरा जाता भाई वो इंजन। अच्छा हाँ 1 हफ्ते के अंदर ट्रैक्टर पे इंजन धर के चालू कर दिया करो भाई। तो भाई देख लियो भाई, अपना इंजन धरने वाले भी अपना लैग लियो भाई साहब किताब में। बाकी मौसम भी खराब हो गया जब पट्टा से कुछ हो पर, लेकिन भाई देख लियो इतना चल रहा है, इतना वो रखेगा। पाटने का नहीं, पाटने का नहीं भाई अभी ये नकलच प्लेट। चल साढ़े के पिस्टन नीचे लग जा, पर वो नहीं होता, रुकता है ट्रैक्टर के ने। चलो भाई जल्दी देखने को मिलेगा, तो आप भी कमेंट करके जरूर बताना, और आपको लगातार भाई ट्राई दिखाएंगे। तो मिस्त्री की दुकान है, मिस्त्री साहब अपना नंबर बताइए ताकि अपना भाई कॉन्टैक्ट, लोग सेवा का मौका उठा सके। अपना कॉन्टैक्ट नंबर है भाई 88 139 67 395। ऑल ट्रैक्टर मॉडिफिकेशन भाई और रिपेयरिंग भाई, किसी भी भाई ना भाई ट्रैक्टर रिपेयर करवाना हो, मॉडिफाई करवाना हो, क्लच करवानी हो, क्लच से 12,000 के अंदर अंदर भाई पूरी कंप्लीट करके दूंगा भाई। कोई भी ट्रैक्टर हो, सिंगल होता 7,000 रुपये में, और डबल क्लच होता 12,000 रुपये में। उसमें मेरी लेवर लावर वाली सब कुछ वाली भाई, 3 साल की गारंटी क्लच की। और ये नहीं है कि भाई देखो कि भी जो सारी जगह आता है मिस्त्री ने कह देना कि ये ट्रैक्टर ठीक नहीं हो सकता, तो यहाँ भी ले सकते हैं भाई। जो किसी पर नहीं होता हो ना भाई, एक ही छत के नीचे सारा काम होगा भाई, कति एक ही छत के नीचे चाहे कुछ भी काम हो भाई, कुछ भी हो भाई, टायर पंचर थी कभी आड़े हो भाई, सब कुछ ठीक है। और आने वाले टाइम में भाई डेंट पेंट का भी थोड़ा और कराएंगे आड़े। चलो भाई बाकी सारा कुछ ये देखो भाईचारे के लिए भाई बहुत सारे टाइम से जुड़ रहे हूँ भाई के साथ में, और ऐसी बात नहीं है कि भाई मैं इनकी ऐड करके जाऊँ या इसलिए मैं देखे किसी के खासकर किसी की दुकान पे जाता नहीं, लेकिन इन भाइयों से काफ़ी टाइम से जुड़ा हूँ, तो इसलिए दुकान पे आ जाऊँ और बढ़िया काम हुआ एकदम बिल्कुल परफेक्ट तरीके से भाई, और भाई कोशिश करें। लेकिन ये बात नहीं है भाई, यो भाई आता मोरा थोड़ा वीडियो ना देता भाई, भाई जिस भाई ना अपना वीडियो काटने भाई रोक टोक नहीं है भाई, कोई भी आओ भाई, हमने रोक टोक नहीं है भाई 1% भी। और भाई जिसने रोक टोक थी वो पहले चला गया था। ये किसान की भलाई के लिए वीडियो है भाई, ताकि किसान लूटपाट ना करे। हमने किससे किया रोक टोक नहीं भाई, सस्ते रेट पे बढ़िया काम करा है, जिसका पैसा लगा होगा बंदा भाई उसका काम कर देंगे, ठीक है। अरे ऐसी बात भी नहीं, आप भी कहीं पता करके ही आओगे, दूसरी जगह पता करके आओगे, हाँ जी पता करोगे आपका पेटा भरेगा, आपने ठीक ला गया काम, अपना पूरी ट्राई करके जाओ, अपनी जिम्मेवारी खुद निभाओ इस चीज़ पे।
ऐसी बात नहीं है। तो ठीक है भाई, बहुत बहुत शुक्रिया आपका ठीक है, सत्यवान। मिलते हैं नेक्स्ट तो मिलती है नेक्स्ट वीडियो में फाइटर जेट के फाइटर जेट साथ। के साथ जल्दी जल्दी कमेंट कर दो फाइटर जेट लिख के भाई। धन्यवाद। फाइटर जेट उड़ने वाला। हाँ।